दोस्तों आज हमारे पास लेक्सिस IS 250 2008 मॉडल है। IS 250 300 ये सेम है। इसमें मसला क्या था, इसका स्टॉप लाइट ऑन नहीं हो रहा था, ब्रेक लाइट स्टॉप लाइट ऑन नहीं हो रहा था। तो अभी हमने रिपेयर किया, तो मैंने सोचा आप लोगों के साथ इसका रिले का लोकेशन, इसका वायरिंग डायग्राम ये पूरा शेयर करूं, क्योंकि इसको रिपेयर करने में हमारे 2-3 घंटे ज़ाया हो गए हैं। तो इसमें मसला कुछ ऐसा ही था कि इतना टाइम इसके ऊपर ज़ाया हो गया। तो सबसे पहले हमने क्या रिपेयर किया वो दिखाते हैं, बाद में वायरिंग डायग्राम के बारे में बात करते हैं। तो इसका जो ब्रेक का स्विच है उसका लोकेशन, उसके बाद स्टॉप लैंप रिले लोकेशन, और बाद में ब्रेक लाइट रिले लोकेशन। एक तो इसमें 2 रिले आते हैं। तो ये इसका स्टॉप लाइट स्विच है, यहाँ पे लगा हुआ है। इसमें टोटल 4 पिन है, पिन 1 पिन 2। पिन 1 जो है आउटपुट है, इनपुट जो है पिन 2 है, इसमें जो पॉजिटिव आते हैं, और बाकी जो 2 वायर है वो ट्रांसमिशन के लिए यूज़ होता है। तो ये इसका ब्रेक स्विच है। तो इसमें पॉजिटिव पिन 2 में भी पॉजिटिव आ रहा था, और इसका जो येलो कलर आपको नज़र आ रहा है ऊपर, ये इसका स्टॉप लाइट रिले कंट्रोल है। ये रिले है स्टॉप लाइट कंट्रोल रिले है। ये जो ऊपर है इसमें टोटल 8 पिन है, 4 यूजिंग के लिए है और 4 विदाउट यूज़ है, पिन नहीं है उसमें। ये इसका दूसरा रिले है। एक रिले यहाँ पे लगा हुआ है और एक रिले इनसाइड लगा हुआ है। तो इसमें जो मसला था वो मैंने क्लियर कर दिया है। तो आप लोगों के साथ शेयर करता हूँ कि कहाँ पे मसला था इसका। वायरिंग डायग्राम में बताते हैं कि इसका कहाँ पे मसला था। इसमें यहाँ पे जो कनेक्टर है लेफ्ट साइड में, जो कनेक्टर है, हमने ये ब्रेक स्विच दूसरा चेंज किया, कोई फ़ायदा नहीं आया। बाहर का रिले भी चेंज किया, कोई फ़ायदा नहीं हुआ। यहाँ पे जो कनेक्टर है इसमें पानी गया हुआ था, ये ऊपर वाला कनेक्टर टूटा हुआ है। एक्सीडेंट गाड़ी है मेरे ख्याल से, तो इसको मैंने साफ़ किया, फिर भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। तो इसका जो मेन मसला था वो मैं वायरिंग डायग्राम के अंदर बताऊंगा कि कहाँ पे इसका मसला था और मसला कैसा क्लियर हुआ। तो ये इसका वायरिंग डायग्राम है, ये पूरा इसका ये वायरिंग डायग्राम है। वायरिंग डायग्राम इसका थोड़ा डिफ़िकल्ट है। ये फ्यूज़ है, यहाँ से इलेक्ट्रिक आता है पिन 2 ब्रेक स्विच में, ये इसका ब्रेक स्विच है। तो ये ब्रेक स्विच में इसका इलेक्ट्रिक आता है। तो ब्रेक स्विच से जब आउटपुट करंट रिलीज़ होता है वो कहाँ पे आता है, जंक्शन में आता है। ये जंक्शन जो थोड़ी देर पहले आप लोगों के साथ शेयर किया, ये वो जंक्शन है। तो ये उस जंक्शन में जाता है। फिर ये जंक्शन से एक कनेक्टर बाहर निकला है, तो ये स्टॉप लाइट कंट्रोल रिले है। तो जो आप लोगों को लोकेशन बताया, ये ब्रेक स्विच के ऊपर जो एक रिले लगा हुआ है, तो ये इसमें जाता है। 4 पिन, टोटल 8 पिन है इस रिले में, 4 पिन यूज़ के हैं। तो इसका जो पिन नंबर 6 है ये डायरेक्ट पॉजिटिव है, फ्यूज़ से आता है। और ये इसका जो पिन नंबर 8 है ये दूसरे रिले में जाता है, आउटपुट दूसरे रिले में जाता है। ये ग्राउंड है, पिन नंबर 4 ग्राउंड है, और ये इसका पॉजिटिव डायरेक्ट पॉजिटिव है। तो हमने ये पूरा चेक किया, ये सब में पॉजिटिव आ रहा था। तो इसमें जो स्टॉप लाइट कंट्रोल रिले, पहले वायरिंग डायग्राम के बारे में बात करते हैं। तो इस रिले का जो आउटपुट है ये कहाँ पे जाता है,
दूसरे रिले में चला जाता है। ब्रेक लाइट रिले, ब्रेक रिले या ब्रेक वाल्व रिले, तो इसमें 2 रिले लगा हुआ, एक रिले ये है, तो इसमें जाता है। फिर ये रिले से बाईपास हो के बल्ब पे जाता है, ठीक है। तो फिर इस रिले से बाईपास हो के बल्ब पे आता है। तो इसमें 2 रिले हैं। इसमें मैंने चेक किया तो इसमें पॉजिटिव नहीं आ रहा था ब्रेक लाइट का, ये इस रिले से। तो ब्रेक स्विच का पॉजिटिव इस रिले में जा रहा था, लेकिन ये जो लाइट कंट्रोल रिले है इसमें ये फ्यूज़ वाला पॉजिटिव नहीं था। तो मैंने इसके अंदर ये जो 6 नंबर पिन है, ये 2 रिले है। इसमें जो 6 नंबर पिन है जो डायरेक्ट फ्यूज़ आता है, इसमें इलेक्ट्रिक नहीं था। यहाँ पे ये 6 नंबर पिन में इलेक्ट्रिक नहीं था। तो ये बीच में से किधर काटा हुआ था, या जो कनेक्टर मैंने आप लोगों के साथ बताया वो टूटा हुआ था, यहाँ पे इसका पिन टूटा हुआ था। तो इस वायर को मैंने बाईपास किया इस वायर के साथ ऐसा। तो कभी कभी ये मसला कभी आया नहीं था, तो इसलिए इसके ऊपर वीडियो बनाया। सिंपली ब्रेक स्विच ख़राब होता है तो हम चेंज करके तो मेरे पास कभी कोई भी ऐसा फॉल्ट नहीं आया था। तो इसका सिंपली ये ख़राब होता है, ब्रेक स्विच ख़राब हो जाता है, तो ब्रेक स्विच चेंज करके ये सही हो जाता है। तो कभी कभी यही मसला भी आता है। इसमें ये ब्रेक स्विच है, इससे करंट बाहर निकल रहा था, और जो दोनों रिले है, एक रिले इधर है, इसमें भी इलेक्ट्रिक जा रहा था, लेकिन इसका जो मेन पॉजिटिव करंट था वो उस रिले में नहीं आ रहा था। तो इस तरह ये जो रिले है मैं आप लोगों को दिखाता हूँ एक बार फिर। ये रिले, ये लाइट कंट्रोल रिले इसको बोलते हैं, स्टॉप लाइट कंट्रोल रिले, 8 पिन का रिले। तो यहाँ से करंट, इसमें जो मेन फ्यूज़ का करंट है वो नहीं आ रहा था इस रिले में। तो फिर इस रिले से इस रिले में भी करंट, जो ब्रेक लाइट का करंट है, नहीं आ रहा था, इस रिले में भी नहीं आ रहा था। तो जब इस रिले में भी नहीं आ रहा था, तो फिर जब मैंने एक एक वायर चेक किया तो उसमें यही मसला था। तो ये सिंपल डायग्राम है, इतना मुश्किल नहीं है। उस रिले से इस रिले में करंट आता है, फिर इस रिले से सीधा ब्रेक लाइट पे करंट जाता है। ये जो रिले है ये इंटीग्रेटेड रिले है, इसमें आईसी लगे हुए हैं, ऊपर जो रिले लगा हुआ है। वीडियो देखने का शुक्रिया। थैंक यू फॉर वॉचिंग।